رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. اس سے پہلے کی آیتوں میں رزق اور روزی سے متعلق یہ بات آئی تھی کہ اللہ نے روزی کو متعین کر دیا ہے، جس کے لیے مناسب سمجھتا ہے اسے اسی مقدار میں عطا فرماتا ہے. اگر دنیا کے سارے انسانوں کو پورے طور سے رزق کے معاملے میں فراخی اور کشادگی بخش دی جائے تو روئے زمین پر فتنہ و فساد کے برپا ہونے کا اندیشہ ہے. سب لوگ مالدار ہو جائیں گے تو سب پریشان رہیں گے، اور سب لوگ غریب ہو جائیں گے تب بھی سب پریشان ہوں گے. امیر و غریب کے درمیان یہ رشتہ جوڑ دیا گیا کہ کسی کی دولت سے کسی غریب کو فائدہ ہو جائے، غریب امیر کی خدمت کرے، امیر اس غریب کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. اگر سب لوگ امیر ہو جاتے ہیں تو سب کو اپنا کام خود ہی کرنا پڑے گا، ہم کسی سے کم نہیں ہیں، اس مناسبت سے کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا. چونکہ سارے لوگوں کے ذہن و دماغ میں یہ بات آئے گی کہ ہم بڑے ہیں، اور جب کسی انسان کے اندر بڑائی گھس جاتی ہے یا تو اس کا نکالنا مشکل ہوتا ہے، یا پھر نمرود کی طرح مچھر کی شکل میں ناک میں داخل ہو کر جوتوں سے اس کا استقبال کیا جاتا ہے. اس لیے اگر امارت ملے، نظامت ملے، سرداری ملے، چودراہٹ ملے تو آدمی اس کا صحیح استعمال کرے. کوئی عہدہ اگر کسی کو دیا گیا تو اس عہدے کا غلط استعمال نہ کرے. اب اگر اللہ نے مال سے نوازا ہے اور اس مال کے نتیجے میں انسان کا دماغ عرش معلیٰ پہ پہنچا ہوا ہے، وہ اپنے علاوہ غریبوں کو مسلنے کی کوشش کرتا ہے تب بھی غلط ہے. کوئی غریب و نادار ہے، غریبی کے باوجود اتراتا اور فخر کرتا ہے، یہ اور خطرناک ہے. اس مناسبت سے اللہ نے نظام کائنات کو چلانے کے لیے بڑا اور چھوٹے کا کچھ حصہ بھی رکھا ہے. اس کا تذکرہ اس طرح کیا گیا تھا، وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. اگر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے روزی کو پھیلا کر اسے سب کے سب کو خوشحال بنا دیتا، لبغوا فی الارض، تو یہ لوگ روئے زمین پر فتنہ و فساد پھیلا دیتے. پھر اس کے بعد اللہ نے اپنی بعض نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے اور بندوں سے شکر گزاری کا مطالبہ کیا ہے. جو انسان شکریہ ادا کرتا ہے اللہ کی جانب سے انعام و اکرام کا برکھا ان پہ برستا ہے، اور جو لوگ ناقدری کرتے ہیں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے نعمتوں کو چھین لیتا ہے اور عذاب سے دوچار کر دیتا ہے. آگے کی آیتوں میں اسی سے متعلق کچھ بات بتائی گئی. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ.
जो कुछ भी तुम्हें मुसीबत पहुंचती है वो तुम्हारे हाथों की कमाई का बदला हुआ करती है। वयाफ़ुन कसीर, जबकि अल्लाह ताला बहुत सारी गलतियों को यूं ही माफ़ कर देता है। मुसीबत माली एतबार से आए, जिस्मानी एतबार से आए, फ़िक्री और रूहानी एतबार से आए, घरेलू मसले में हो या बाहर के मसले में हो, बीवी बात नहीं सुनती, बच्चे नाफरमान बने हुए हैं, शौहर का बर्ताव बीवी के साथ अच्छा नहीं है, भाई बहनों के साथ रिश्ता उस्तवार नहीं है, माँ बाप के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, ये सब भी मुसीबत की शक्ल है। दोस्त अहबाब की मजलिस में थे, दोस्तों ने दोस्ती का हक़ तो निभाया लेकिन साथ साथ और भी उल्टी सीधी हरकतें भी कर दी और करा दी। तो मुसीबत जिससे आदमी परेशान होता है, कांटा चुभ जाए ये भी मुसीबत है, गला कट जाए ये भी मुसीबत है, चोट लग जाए ये भी मुसीबत है, ऊपर से गिर जाए ये भी मुसीबत है, ज़मीन में धस जाए ये भी मुसीबत है। तो मुसीबत की मुख्तलिफ शक्लें होती है। कुरान ने अपना उसूल बयान किया, जब किसी को मुसीबत पहुंचती है तो उस मुसीबत की दो शक्लें होती हैं, या तो अजाब की सूरत होती है या आजमाइश की शक्ल होती है। कोई इंसान किसी के बारे में नहीं कह सकता वो अल्लाह के अजाब में गिरफ्तार हो गया है। क्यों? अब उनके बारे में पूरे दौर से जानकारी नहीं रखते हैं। हाँ, हर शख्स अपने बारे में ये राय कायम कर सकता है कि हमने फला फला हरकतें की है जिसकी बुनियाद पर अल्लाह तबारक व ताला की पकड़ हमारी हो गई है। अपने बारे में तो फैसला कर सकते हैं, किसी दूसरे के बारे में फैसला नहीं कर सकते। हाँ, इब्तला और आजमाइश की बात है, कुछ लोग इब्तला और आजमाइश इम्तिहान कह के गुजार देते हैं, मगर यहाँ भी ये देखना चाहिए कि अब इम्तिहान देने के लायक है कि नहीं है। गुनाहों में लतपत है, बोले मेरी आजमाइश हो रही, नहीं वो अल्लाह का अज़ाब हो रहा है। आजमाइश तो उसकी होती है जो इम्तिहान के लायक होता है। आप गुनाह कभी किया, पकड़ आपकी हुई, ये इम्तिहान है। मुस्तकिल गुनाह में लतपत है और मुसीबतें आ रही है, उसे इम्तिहान व आजमाइश समझने के बजाय ये सोचना चाहिए कि हम अल्लाह तबारक व ताला की पकड़ में आ चुके हैं। लेकिन ये मामला हर शख्स का अपना मामला है, कोई किसी के बारे में फ़ैसला नहीं कर सकता। क्यों? कुरान ने क्या कहा, वमा असाबकुम मिन मुसीबा, कोई भी छोटी बड़ी तुम्हें मुसीबत पहुंचती है, फबिमा कसबत अईदीकुम, तो ये उसका बदला है जो तुम्हारे हाथों ने कमाया है। छोटे से जुमले में अल्लाह ने पूरी हकीकत को वादे कर दिया, कमाई का बदला है। अब कमाई के बदला की दो शक्ल, या तो अजाब है या आजमाइश है। इम्तिहान के लायक हम हैं कि अल्लाह के अजाब से दो चार हैं, हर शख्स को अपना फैसला करना चाहिए। वैसे कुरान ने कहा है वयाफू अन कसीर, अल्लाह बहुत सारे गुनाहों को यूं ही माफ़ कर देता है। इससे पहले वायद गुजर चुकी है, वलौ युआखिदुल्लाहुन्नास बिज़ुल्मिहिम मा तरक अलैहि मिन दाब्बा, अगर अल्लाह ताला किसी इंसान को उसके जुल्म की बुनियाद पे पकड़ना चाहे तो रूए ज़मीन पर एक जानदार बाकी नहीं रह सकता है। आप किसी की नौकरी करते हैं, आपकी छोटी बड़ी गलती पकड़ी जाती है, तनख्वाह काट ली जाती, नौकरी से निकाले जाने की बार बार धमकी होती है, जबकि आपके अलावा दूसरे को वो काम कर सकता है। अल्लाह तबारक व ताला सारे गुनाहों पर पकड़ता नहीं है, कभी कभी किसी किसी गुनाह पर उसकी गिरफ्त कर लेता है।
अक्सर व बेशतर अल्लाह की जानिब से माफ़ी ही माफ़ी होती रहती है। इसी को इस तरह भी बयान किया गया है, ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी बिमा कसबत अयदी नास लियुज़ीक़हुम बाज़ल लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजऊन। खुश्की में या तरी में जो फसाद बर्पा होता है, जहाज टकरा गया, ट्रेन टकरा गई, आपका एक्सीडेंट हो गया, अब मकानात में थे, गिर गए, छत गिर गई, कुछ धंस गया, आप तकलीफ़ से दो चार दिन, समंदरी सफ़र तय कर रहे हैं, दरिया में आपका सफ़र हो रहा है, कश्ती आपकी कोले खा रही है, डूब जा रहे हैं, पानी में डूब गए, नुकसान पहुंच गया। कुरान का खुश्की में या तरी में जो फसाद बर्पा होता है वो लोगों के आमाल का नतीजा होता है। क्यों? लियुज़ीक़हुम बाज़ल लज़ी अमिलू, ताकि उनके बाज़ अमल का कुछ मज़ा चखा दिया जाए, लअल्लहुम यरजऊन, ताकि वो अपनी हरकतों से बाज़ आ जाए। इसलिए कोई इंसान किसी मुसीबत से दो चार होता है तो उसे अपने बारे में बतौर ख़ास बड़ा मोहतात होना चाहिए कि ऐसा तो नहीं है कि अल्लाह की जानिब से अजाब से दो चार हो गए और जब अजाब से इंसान दो चार हो तो फौरन तौबा इस्तिग़फ़ार करके अल्लाह के अजाब से निकलने की कोशिश करें। वमा अंतुम बिमुजिज़ीन फिल अर्दी वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलीयिन वला नसीर। तौहीद को इतना ज़बरदस्त अंदाज में कुरान मुकद्दस की आयतों में बयान किया गया, काश के इंसान तौहीद को समझने की कोशिश करते। वमा अंतुम बिमुजिज़ीन फिल अर्द, रुए ज़मीन पर तुम अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकते, यानी तुम्हारी गलत रविश की बुनियाद पर अल्लाह अगर पकड़ना चाहे तो अल्लाह के अदाब से भाग के निकल नहीं सकते। इसे कुरान ने सूरह रहमान में इस तरह कहा, या माशरल जिन्न वल इंस इन इस्ततातु मन तनफुदु मिन अख्तार इस्समावाति वल अर्द फनफुदु। ऐ इंसान और जिन्नात, अगर तुम आसमान और ज़मीन के किसी किनारे से निकल कर भाग जाना चाहो तो निकल जाओ। ला तनफुज़ून इल्ला बिसुल्तान, बगैर ताकत व कुव्वत के तुम भाग नहीं सकते हो और वो ताकत व इख्तियार तुम्हारे पास नहीं है। यहाँ अल्लाह ने क्या कहा, वमा अंतुम बिमुजिदीन फिल अर्द, तुम रुए ज़मीन में कहीं भाग नहीं सकते, अल्लाह की गिरफ्त अपने आप को बचा नहीं सकते, अल्लाह पकड़ना चाहेगा अब अल्लाह को दौड़ा दिया, ऐसा नहीं कर सकते, अल्लाह की गिरफ्त और पकड़ से अब बाहर नहीं आ सकते। वमा लकुम मिन दूनिल्लाह मिन वलीयिन वला नसीर, ये भी याद रखिए, अगर अल्लाह आपको पकड़ना चाहे तो अल्लाह के मुकाबले में कोई वली और साकार साथ और कोई मुमिद मददगार नहीं बन सकता है। अगर अल्लाह ने ठान लिया इसको फला जुर्म की बुनियाद पे सज़ा देना ही देना है तो सारी कायनात अगर अल्लाह की मुखालिफ हो जाए तो सारी कायनात को एक वक्त में अल्लाह अज़ाब दे सकता है। वमा लकुम मिन दूनिल्लाह, नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह के मुकाबले में मिन वली, कोई वली कारसाज, कोई काम बनाने वाला बिगड़ी बनाने वाला नहीं है, वला नसीर और न कोई हिमायती और मददगार है। इंसान किसी की पकड़ में चला जाता है, गवर्नमेंट की तरफ से उसकी गिरफ्तारी अमल में आती है, कोशिश करता है इंसान उसे छोड़ा लिया जाए, कोई हिमायती खड़ा हो जाता है, कोई सिफारिशी खड़ा हो जाता है, कोई मिनिस्टर उसके लिए सोर्स अपना इख्तियार इस्तेमाल करता है वगैरह वगैरह। तो अल्लाह की पकड़ में जो चला गया न किसी वली की सिफारिश काम आएगी न किसी नबी की सिफारिश काम आएगी जब तक अल्लाह तबारक व तआला नहीं चाहेगा। मन ज़ल्लज़ी यशफ़ौ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, कौन है वो
जो अल्लाह के सामने अल्लाह की इजाजत के बगैर किसी के हक में सिफारिश कर सके। इजाजत अल्लाह देगा तभी कोई सिफारिश करेगा, और उतनी ही सिफारिश करेगा जितनी की याद मिलेगी। अल्लाह ने इख्तियार अपने पास रखा और कहा तुम अल्लाह की पकड़ से बचने के लिए ज़मीन में अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, या ज़मीन में कहीं भाग नहीं सकते, और न ही तुम्हारे लिए अल्लाह के बिलमुकाबिल कोई वली और कारसाद है और कोई हिमायती और मददगार है। जब नहीं है तो अल्लाह के अजाब वाले आमाल, अल्लाह की जानिब से मिलने वाले अजाब से बचने की कोशिश करनी चाहिए, ऐसे आमाल से दूर रहा जाए कि जिसके नतीजे में अल्लाह की पकड़ हो सकती है। वमिन आयातिहिल जवारी फिल बहरी कल आलम, इससे पहले की आयतों भी अल्लाह ने कुछ निशानियों का और नेमतों का तज़किरा किया था, आगे की आयतों भी कुछ निशानियों का जिक्र कर रहा है। उसकी निशानियों में से अल जवार फिल बहर, समंदर में चलने वाली कश्तियां हैं, कल आलाम जैसे कि वह पहाड़ हैं। अब जानते हैं बड़ी बड़ी कश्तियां होती है, बड़ा बड़ा जहाज होता है, आजकल दो मंजिला, तीन मंजिला, चार मंजिला जहाज भी है। कुरान ने कहा अल्लाह की निशानियों में से ये भी निशानी है कि पानी पर एक हल्का सा किल दाखिल कीजिए, वो अंदर चली जाती है, सुई दीजिए नीचे चली जाती है। कितना वजनी जहाज होता है जो पानी के पीठ पर तैर रहा होता है, कहा पहाड़ की तरह, पहाड़ कितना वजनी होता है, पहाड़ की तरह वजन लिया हुआ जहाज या कश्ती पानी के ऊपर तैर रही होती है। ये अल्लाह की निशानियों में से निशानी तो और क्या चीज है। फिर आगे फरमाया यशा युस्किन रीहा फयदलल नरगवा की दाला दहरी, अगर वो अल्लाह चाहे तो हवा को रोक ले, फिर वो कश्तियाँ पानी के पीठ पर ठहरी के ठहरी रह जाए। आज तो स्टीमर का इस्तेमाल होता है, उस ज़माने में कश्तियाँ बादबानी कश्ती होती थी, बादबानी कश्ती हवा से चलती थी। आज भी कहीं कहीं देखा जाता है कि कपड़ा, मजबूत किस्म का कपड़ा उसमें बांध दिया जाता है और हवा का झोंका इधर से है, उसी अंदाज में कश्ती लेके पतवार और खेवनहार लेके चला जाता है। तो कहा बीच समंदर में आप हैं, अल्लाह ने हवा को रोक दिया और उस कश्ती को वहीं पर ठहरा दिया, न दाएँ हो रही है न बाएँ हो रही है, न आगे जा रही है न पीछे जा रही है। अब हर चार जानिब से इंसान को मौत घेरे हुए, कितने दिन तक वहाँ रहेंगे, कितने घंटे वहाँ रहेंगे। कहा अगर अल्लाह ताला चाहे युस्किन रीहा, हवा को रोक ले ठहरा दे, फयदलल नरवा की दाला जहरी, फिर वो कश्तियाँ पानी के पीठ पर ठहरी के ठहरी रह जाए। एक शक्ल तो ये होती है, दूसरी शक्ल औ यू बिकहुन्ना बीमा कसबू, या अल्लाह ताला चाहे तो उनके करतूत के नतीजे में उन कश्तियों को गर्काब कर दे, डुबो दे। कभी तेज तुंद हवा का झोंका चला दिया, आधियो तूफान आ गया, समंदर में उछाल पैदा हो गया, कश्तियां उसके खेवनहार के हाथ से बाहर निकल गई, मल्लाह उस पर काबू नहीं पाता है, पूरी की पूरी कश्ती डूब जाती है। कहा कौन है जो दरिया और समंदर के पानी के पीठ पर कश्तियों को ठहरा देता है, और कौन है जो कश्तियों को डुबो देता है, और कौन है जो कश्तियों को पहाड़ जैसे वजनदार होने के बावजूद मंजिल मकसूद तक पहुंचा देता है। मुराद ये सारा काम अल्लाह करता है। नक़लो हमल के लिए भारी भरकम सामान को इधर से उधर ले जाने के लिए आज भी पानी जहाज का ही इस्तेमाल होता है। ऊपर के जहाज, हवाई जहाज में भी चीजें होती हैं, कम है, लेकिन अब देखिए चले पोर्ट के इलाके में तो अंदाजा होगा कितना वजनी वजनी सामान इन जहाजों के से लाया जाता है।
महीनों लग जाते हैं उसको इधर से उधर पहुंचने में। उसी समंदरी दुनिया में इंसान ज़िंदगी का सफ़र तय करता है और वहीं उसी में रहता फिरता है। अल्लाह हालात अगर ख़राब कर दे कौन बचाएगा, अगर अल्लाह हालात पैदा कर दे तो कौन डुबोएगा। इसलिए अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी कश्ती भी है जो हवाओं पर चलती है, हवाओं से चलती है, दरिया और समंदर की पानी की पीठ पर दौड़ रही होती है। कभी अल्लाह तबारक व तआला हालात को नासाजगार बनाता है तो हवा रोक लिया, नतीजे के तौर पर इंसान की कश्ती रुक जाती है। कभी और हालात ख़राब कर दिए तो कश्तियाँ गरकाब हो जाती हैं। इन नफी ज़ालिका लआयात लिकुल सब्बारिन शकूर, यकीनन इसमें निशानियाँ हैं हर शुक्र करने वाले और हर सब्र करने वालों के लिए। सब्बार साबिर से इसमें तफजील है, मुबालगा का सेगा है, बहुत ज़्यादा सब्र करने वाला, शकूर बहुत ज़्यादा शुक्र करने वाला। मामूली सब्र शुक्र का जिसके अंदर मादा होता है वो इन हकीकतों को समझ नहीं सकता, ज़्यादा साबिर और शाकिर होगा वही समझ सकता है। कभी हालात ख़राब हो जाए और इंसान परेशानी मुबतला हो जाए उस वक्त में समझ में आता है कि सब्र करना है कि शुक्र करना है। इंसान वावेला मचाना शुरू कर देता, मामूली सा जलजला आता घर छोड़ के भाग जाता है, एक दो सेकंड, दो चार सेकंड, एक मिनट तो बहुत बड़ी बात है। हल्का सा हिलना हुआ इंसान बेसब्रा होता है, चिल्ला चिल्ली शुरू कर देता है, रोना धोना शुरू कर देता है। फिर इसी जगह पर सूरह लुकमान की शायद को याद रखिए, फैज़ा गश्यहुम मौजुन कद्दुलली दअवुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन फलम्मा नज्जाहुम इलल बर फमिनहुम मुक्तसिद। जब कश्ती चल रही होती है और थपेड़े ने उसे घेर रखा होता है, गश्यहुम मौजुन कद्दुलल, समंदर में जो तुगयानी होती है वो साया साइबान की तरह उसे घेर लेती है, यानी उसी के अंदर में कश्ती बीच में है और चारों तरफ से मौज है, कभी इधर डूबने का चक्कर है, कभी इधर डूबने का मामला, कभी उधर होता है, कभी इधर होता है। उस वक्त में लोगों का हाल क्या होता, दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, वहां अपने सारे माबूदान बातिल को इंसान भूल जाता है। बोले आज तो किसी की पहुंच यहां नहीं है, न लात है, न उज्जा है, न मनात है, न सालिसा है, न वगैरह, छोटे बड़े सारे माबूदान बातिल उनकी निगाहों से उजल हो जाते हैं। दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, इबादतों को अल्लाह के लिए खालिस करते हुए सिर्फ इंसान अल्लाह को पुकारता है कि अल्लाह तेरे सिवाज कोई बचाने वाला नहीं। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला बचा लेता है, फलम्मा नज्जाहु मिनल बर, फिर अल्लाह जब तरी से निकालकर खुश्की में ले आता है, दरिया और समंदर से बाहर कर देता है और ये बच के निकल आता है, तो कहें अल्लाह ने कहा फैदा हम युशरिकून, ये दूसरों को शरीक करना शुरू कर देते। फलम्मा नज्जाहु मिनल बर फमिनहुम मुख्तसिद, कुछ लोग तो सही रास्ते पर थे, ठीक है अल्लाह को मान लेना चाहिए, और अक्सर बेशतर लोगों का हाल ये है, हुआ तो हुआ खत्म हो गया मामला, भूल जाता है इंसान। आज भी लोगों की अकीदे और नज़रिए के मुताबिक ये बात है, छोटे छोटे बच्चों की ज़बान पे ठेस लगा या अली, अल्लाह कहाँ चला गया। बड़े बड़े लोगों की ज़बान सुनने को मिलता है, अल्लाह पीर के तो बचे हैं हम, वो पीर तो पेड़ देने वाला है, वो कहाँ से बचाएगा आपको, खुद उसकी अपनी बड़ी हुई कैसे बचेंगे, वो खुद नहीं बच सकता आपको क्या बचाएगा। जिसका कोई वजन नहीं उसे आपने अल्लाह के बराबर कर दिया आपने, अल्लाह पीर करके बचे। कोई कहता है बगर दाबे बला उफ्ताद कश्ती, मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती, हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, समंदर के भंवर में हमारी कश्ती फंसी हुई है, ऐ मुईनुद्दीन चिश्ती हमारी मदद कीजिए। क्या अरब वाले भी इन्हीं को बुलाते हैं, अमेरिका और जापान और जर्मन के लोग भी इन्हीं को पुकारते हैं, चैन की पहुंच हर जगह है तो अल्लाह क्या करता है। इसलिए
قرآن نے اس حقیقت کو واضح کیا ہے جس کا خلاصہ آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ زمانہ جاہلیت کے مشرکین کی توحید آج کے مسلمانوں سے بڑھ کر تھی، الا ماشاء اللہ. وہ مصیبت کی گھڑی میں اللہ کو پکارتے تھے، یہاں خوشی ہو کے پریشانی غیر اللہ کو پکارتے ہیں. کس کا شرک بڑھ گیا؟ جب دیکھا کوئی چارہ کار نہیں ہے تو غیر اللہ کو بھلا دیے کہ یہاں تو کام آنے والا صرف اللہ ہے. اور اسی چیز کو سوچ کر لوگ مسلمان بھی ہوئے. حضرت اکرمہ جو ابو جہل کا بیٹا ہے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ آج سب کی معافی کا اعلان ہوتا ہے لیکن گنتی کے چند افراد ان کو جہاں پکڑا جائے قتل کر دیا جائے گا، اس میں یہ بھی تھے، مکہ چھوڑ کے بھاگے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے ایمان کا راستہ مضبوط، ایمان کا راستہ نکال دیا تھا. اب کشتی ان کی ہچکولے کھانے لگی، سب لوگوں نے کہا جو کشتی کے ملاح اور نا خدا تھا کہنا شروع کیا، اب کوئی نہیں بچائے گا، اسی ایک اللہ کو پکارو. اس کے ذہن میں بات آ گئی جب وہی بچا سکتا ہے ہم کو اسی پر ایمان لانا چاہیے. واپس بار ایمان لے آیا، سوچ سمجھ ہو توفیق ملے تب تو، ورنہ مصیبت پر مصیبت انسان سہ لیتا ہے، اسے شعور جاگتا نہیں ہے کہ میں مصیبتوں سے نکالنے والا اللہ ہے. کیا فرمایا؟ ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. اس میں نشانی ہے صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے. مصیبت آئی ہے تو صبر تو کیجیے، اور انعام اکرام سے نوازا گیا تو شکر تو کیجیے. جب خوشحالی تھی آپ نے شکریہ ادا نہیں کیا، جب بدحالی آئی تو آپ نے آہ واہ ویلا مچانا شروع کر دیا. جبکہ مومن کے دونوں ہاتھ میں لڈو ہے، مصیبت پہنچتی ہے وہ صبر کرتا ہے تب بھی اجر ملتا ہے، نعمت ملتی ہے وہ شکر ادا کرتا ہے تب بھی اجر ملتا ہے. راستہ چلتے ہوئے ٹھیس لگ جائے، آپ کو تکلیف پہنچی ہے، اس سے بھی آپ کو ثواب ملتا ہے اور اس سے بھی آپ کو اچھائی ملتی ہے. بڑی بڑی نعمتیں آپ کو میسر ہو گئی، جتنی نعمتیں ملی اتنا شکریہ ادا کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نوازتا چلا جائے گا. اور جب اللہ نوازنے پہ آئے گا اپنے ہو بیگانے آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے. اس لیے کبھی کبھی انسان کو حالات سبق پڑھا دیتے ہیں، اس کا ایمان و عقیدہ اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ وہ ساری چیزوں کو سہنے کے لیے تیار ہوتا ہے، اپنے اندر وہ قوت و ہمت پاتا ہے. یقین کر لیں، اولیاء اللہ ہو یا انبیاء و مرسلین ہو، یہ لوگ ہر قسم کے ظلم و ستم کے سامنے ڈٹ کے کیوں کھڑا ہو جاتے ہیں؟ ان کا عقیدہ و نظریہ ہوتا ہے یہ ہمارا کچھ بگاڑ ہی نہیں سکتے، فیصلہ تو وہاں سے ہوگا. وہ اگر چاہے گا بے عزت کر دینا تو بے عزت ہو جائیں گے، اور اگر چاہے گا اسی جگہ ہمیں عزت سے نواز دیا جائے تو ہم عزت ہمیں مل جائے گی، یہ کچھ ہمارا نہیں کر سکتے. اگر یہ عقیدہ مضبوط ہو جائے تو قرآن مقدس نے اس عقیدے کو بڑے اچھے انداز میں کئی جگہ پر بیان کیا ہے، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. وہ کسی کو خوف بھی نہیں کرتے ہیں، اور جو پریشانی گزر چکی ہے اس کا غم بھی نہیں کرتے ہیں. عقیدہ مضبوط کیجئے، اپنا کام جاری رکھیے. کون آپ کے خلاف کیا بولتا ہے؟ کتے بھوکتے رہتے ہیں، قافلہ گزرتا رہتا ہے، بھوکنے والے بھوکتے رہے، اپنا کام کرتے جائیے. شرط یہ ہے کہ آپ صحیح چیز پر ہو، ناجائز اور غلط نہ ہو. وَيَعْلَمُ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ. ایسے حالات اللہ کیوں پیدا کرتا ہے؟ کشتی کو پانی پہ کیوں ٹھہرا دیتا ہے؟ یا کشتی کو کہیں کیوں ڈبا دیتا ہے؟ کبھی کبھی کیوں ڈبو دیتا ہے؟ قرآن کہتا ہے اس لیے. وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا، جو لوگ ہماری آیتوں میں جھگڑتے ہیں وہ جان لے، مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، کہیں سے انہیں بچنے کا راستہ ملنے والا نہیں ہے. بچاؤ کی کوئی صورت نہیں ہے، پتہ چل جائے. دنیا کی بڑی بڑی طاقتوں کو ہم آواز دے دیں، ہماری آواز سنی نہیں جائے گی. جب ڈوبنا ہے تو ڈوبنا ہے، جہاز کو کریش ہونا، ٹکرانا تو ٹکرانا ہے.
जिसके हाथ में कंट्रोल है, पूरा कंट्रोलिंग कर रहा है, उसका भी माथा काम नहीं करता है। तो जब अल्लाह तबारक बताला चाहेगा कुछ से कुछ हो सकता है। कुरान ने कहा ताकि उन लोगों को पता चल जाए जो हमारी आयतों में कठहुज्जती करते हैं, अगर मगर चूंकि लेकिन करते हैं, बहस तकरार करते हैं, झगड़ते फिरते हैं, उन्हें पता चल जाए मा लहुम मिन महीस, बचाव का कोई रास्ता नहीं है, छुटकारे की कोई सूरत नहीं है। अब जिसको बुला लीजिए आप, 32 करोड़ माबूदान बातिल को बुला लीजिए, वो कुछ काम नहीं आ सकेंगे। और अल्लाह तबारक बताला का हुक्म होगा, फिर कश्ती वहाँ से निकल आएगी और आपको मंजिल मकसूद तक पहुँचा दिया जाएगा। आप आराम से साहिल समंदर पर पहुँच जाएंगे। फमा ऊती तुम मिन शैइन फमताउल हयात दुनिया फमा इंदल्लाहि खैर व अबका लिल्लज़ीन आमनु व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। जो कुछ तुम्हें दी जा रही है, फमताउल हयात दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी में काम आने वाले कुछ चीजें हैं, दुनियावी जिंदगी का सरमाया है, जो कुछ तुम्हें मिल जा रही, बड़ी से बड़ी दौलत मिल जाए या छोटी से छोटी दौलत मिले, कुछ भी मिले तुम्हें, ये सब दुनिया में रह जाने वाली चीज़ें। वमा इंदल्लाहि खैर व अबका, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो बेहतर भी है और बाकी रहने वाली चीज़ें। मतलब इंसान को माल मिलता है, इंसान को शोहरत मिलती है, इंसान को अफराद मिलते हैं, इंसान को ताकत व कुव्वत मिलती है, इंसान को सरमाया हयात मिलता है, इंसान को वजारत व कुर्सी मिनिस्ट्री मिलती है वगैरह ज़ालिक, ओहदा व मनसब मिल जाता है, कुछ भी मिल जाए क्या वो चीज़ें हमेशा रहती है? आज किसके पास कारून जैसा खजाना है? अंबानी अडानी के पास वो जीरो बट्टा सन्नाटा है, कुछ नहीं उसके पास है। उसके खजाने की कुंजियां 40 घर में रहती थी, अंदाजा लगा ले कितनी कुंजियां होंगी, कितना खजाना उनका होगा, उनका क्या हाल हुआ? सारी दौलत को उसके सर पे डाला गया और जमीन में धंसा दिया गया। हदीस में इसका तस्करा है, वो चल रहा था इतना जल जल, कपड़े को खसीटता हुआ इतराता हुआ चल रहा था कि अल्लाह तबारक वताला ने ज़मीन से कहा शक हो जा, फट जा और इसे ले ले। ज़मीन फट गई और वो धंसने लगा, उसकी ज़बान से निकलता है वो हमारी दौलत लेने का तुम लोग का इरादा है? तो अल्लाह ने लोगों के दिल में बात डाली, भाई उसकी जितनी दौलतें हैं इस पर रखो, ये वज़न ले के जाए नीचे, धंसता रहे। और हदीस रसूल से पता चलता है वो क़्यामत तक धंसता जाएगा। दौलत के घमंड में अपने आप को बहुत बड़ा समझता था, इतराना तकब्बुर करना, कपड़े के जरिए से सड़कों को खसीटता हुआ चलना, ये इतराने की निशानी है। आदमी कहा जाता है जरा पाँव को टखने को खोल लीजिए, कपड़ा ऊपर कर लीजिए, क्या तकब्बुर तो नहीं है? इन्नल इस्बाल मिनल मखीला, याद रखिएगा टखना से नीचे कपड़ा लटकाना ही तकब्बुर है। आखिर क्यों नहीं करते? कहा पैंट काटो, नहीं काटेंगे, नहीं काटना, शरीयत के मिजाज के मुताबिक नहीं चलना, ये तो अलामत है मुतकब्बिर है, तकब्बुर करने वाले, काटते क्यों नहीं है? तो उठा के रखते हैं, ये चोरी छुपी रहती है, उठा के रखते हैं ताकि ऐसे मजमा में जाए जहां सबके पांव के टखने से नीचे कपड़े लटके हुए, हम भी जल्दी से खोल के उनमें शामिल हो जाए, ये तो चोरी और क्या चीज है। क्या कहा? कारून का खजाना था, धसा दिया गया। फिरौन और नमरूद से बड़ा कोई बादशाह गुजरा है? जिस चीज से इंसान को जिंदगी मिलती है उसी पानी के जरिए से फिरौन को डुबो दिया गया। और नमरूद की हुकूमत के बारे में बात आती है कि 4 लोगों की हुकूमत पूरी दुनिया में रही है, उसमें नमरूद भी है, लेकिन मामूली सा मच्छर, बाज रिवायत में तफसीर रिवायत में है कि लंगड़ा मच्छर ने उसका दिमाग खराब कर दिया। इसलिए दुश्मन को कमजोर मत समझिए, अगर आप समझते हैं कि बहुत कमजोर है, अल्लाह तबारक बताला कैसी उसको ताकत दे देगा। एटम बम को छोटा, एटम बम कितना छोटा है आप समझते, छोटा है
पूरी बस्ती को तबाह बर्बाद कर देने के लिए काफ़ी है। एक लंगड़ा मच्छर नमरूद का दिमाग ख़राब कर दे और उसकी तबाही और बर्बादी का ज़रिया बन जाए। तो नमरूद वो मच्छर के अंदर वो कमान नहीं है, वो अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से अता करता वो पावर है। बड़ा बड़ा हाथी को तैरना बाबिल, परिंदों के झुंड ने जिनके शक्ल में चना के दाना या उससे भी छोटा कंकर था, जो सुमियत लिया हुआ जहरीला कंकर था, हाथी भी पड़ता था, जहां पड़ता वो छेद करता अंदर चला जाता, वही हाथी ढेर हो जाता था। कितना वजनदार हाथी है। और परिंदा, छोटा छोटा परिंदा, उसके मुंह में कितना बड़ा दाना आ सकता है। कंकरीट है छोटा सा, लेकिन उसमें जहर भरा हुआ था। अल्लाह तबारक वताला ने कहा गिरा दो, गिरा खत्म, कहाँ गई अकड़ आपकी। इसलिए अपनी दौलत पे अकड़िए मत, अपनी शोहरत पे अकड़िए मत, अपनी सरदारी पे अकड़िए मत, अपनी बादशाहत पे अकड़िए मत, बल्कि अल्लाह तबारक वताला के बारगाह में अपने आप को झुका के रखिए और ये सोचिए कि अगर अल्लाह ताला चाहेगा तो आपकी दौलत अभी खाक में मिल सकती है और आप ज़मीन दोज हो सकते हैं या गरकाब हो सकते हैं या किसी तरीके से तबाह बर्बाद हो सकते हैं। कुरान ने क्या कहा, फमा ऊती तुम मिन शैन फमताउल हयात दुनिया, जो कुछ तुम्हें दिया गया है वो दुनियावी जिंदगी का सरमाया है। फमा इंदल्लाह खैर, और जो कुछ अल्लाह के पास है वो बेहतर भी है, वह अबका और बाकी रहने वाला भी है। दुनिया की चीज़ों के बिलमुकाबिल आखरत की चीज़ तो बेहतर ही बेहतर है। दुनिया की चीज़ें ख़त्म हो जाएगी, आखरत की नेमतें ख़त्म नहीं होगी, बाकी रहेगी। किसके लिए है, लिल्लज़ीन आमनू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, ये नेमत उन लोगों के लिए है जो ईमान लाते हैं और अपने रब पे तवक्कुल करते हैं। ईमान वाले और तवक्कुल अल्लाह करने वालों के लिए अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से आखरत की सुरखरुई है और बेहतर इनाम व इकरामात का इंतज़ाम है। तवक्कुल कहते कि जैसे हम काम नहीं करेंगे तवक्कुल किए हुए हैं, इसका नाम तवक्कुल नहीं है। सारे असबाबों वसाइल का इस्तेमाल कीजिए, उन असबाबों वसाइल को अपनी हिफाजत का जरिया ना समझिए, बल्कि मुसब्बिबुल असबाब पर यकीन रखिए कि वह आपको बचाएगा। कमाना थमाना आपका काम है, कमाइए, लेकिन यकीन करना पड़ेगा रोजी अल्लाह ही देता है, आपको सुबह निकलना पड़ेगा। दवा इलाज मुआवजा कीजिए, ये करना है कि असबाब के अख्तियार करना है, लेकिन दवाओं में और वैक्सीन में किसी किस्म की ताकत और कुव्वत नहीं है जो आपको बीमारी से बचा ले या बीमारी को दूर कर दे। फरमान वहां से जारी होता है, इसलिए फरमाया वाला रब्बी में तवक्कलून, अपने रब पे भरोसा करते हैं। ईमान वाले और भरोसा करने वालों को ये दौलत मिलती है जो आखरत की नेमत है और आखरत की सुरखरुई है। इसलिए हमें अल्लाह पर ईमान के साथ साथ अल्लाह पे कामिल यकीन और भरोसा करना चाहिए और अपने अकीदे की मजबूती के साथ सही आमाल करने की कोशिश भी करनी चाहिए। अल्लाह हमें और आपको और जुमला मुसलमानों को किताब व सुन्नत की रोशनी में सही अकीदा व आमाल बजा लाने की तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन।